मूवीज में साउंड इफेक्ट्स कैसे बनाए जाते हैं ये जानकर आपका भी रिएक्शन कुछ ऐसा होने वाला है। नंबर 1, देखो फिल्मों में सांपों की जो चलने की आवाज होती है वो कुछ ऐसे बनाई जाती है। नंबर 2, सुपरमैन जब लैंड करता है तो ये आवाज निकलती है, जिसे बनाने के लिए साउंड आर्टिस्ट एक बेसबॉल बैट को बहुत जोरों से एक सूटकेस पर मारता है। नंबर 3, आइस एज मूवी में जो इस एलिफेंट के चलने की आवाज होती है उसे कुछ ऐसे बनाया गया है। नंबर 4, क्वाइट प्लेस मूवी में जो मॉन्स्टर है उसकी आवाज कुछ ऐसी है और इसे बनाने के लिए एक लेजर से अंगूर को चटकाया जाता है, फिर उसे बाद में एडिटिंग करके बिल्कुल रियलिस्टिक बना दिया जाता है।